बाहर के मैं नज़ारे देख रही हूँ, इंतहाई खूबसूरत है। और पीछे पहाड़ है, आगे सारे दरख्त नज़र आ रहे हैं नारियल के, केले के। यहाँ पे नारियल और केला बहुत ज़्यादा होता है, और चावल की पैदावार भी होती है, चावल के खेत हैं पूरे, और साथ चाय के बागात हैं। बस ऐसे मनाजिर मैंने कभी नहीं देखे जो जहाँ पे मुझे नज़र आ रहे हैं। आपको, आप भी देखें, बहुत खूबसूरत लगेंगे आपको।